हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं नरेंद्र और आपका स्वागत है हमारे NK इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। हमारे पास है MI6A मोबाइल, जिसका चार्जिंग जैक काम नहीं कर रहा अच्छे से, स्लो चार्जिंग करता है, कभी चार्जिंग लेता है कभी नहीं लेता है, जिसका हम सॉल्यूशन आज बताएंगे किस तरह से प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को पूरा देखें ताकि अच्छे से समझ में आए। ये हमने नेटवर्क का तार निकाल दिया है। ये हमारा चार्जिंग का पत्ता है। ये हमारी चार्जिंग प्लेट है। ये चार्जिंग जैक है हमारा। इसे अच्छे से सोल्ड करेंगे ताकि आसानी से निकल जाए। ये सोल्ड करने से बहुत जल्दी निकलता है ये, और प्रिंट में नहीं उखड़ेंगे इससे। प्लेट को कवर करेंगे ताकि हमारी आईसी ख़राब ना हो गर्म हवा लगने से। अच्छे से हीट करेंगे बीचों बीच। और ये हमने जैक निकाल दिया है, देख सकते हैं। ये हमारा जैक है। सेम जैक हम दूसरा लगाएंगे। ये हमारा नया जैक है, इसे सोल्ड करेंगे। हमारा जैक सोल्ड हो गया है। चार्जिंग के पत्ते को भी क्लीन करेंगे, सोल्डर निकालेंगे डी सोल्डर की मदद से। ये हमने सोल्डर को हटा दिया है इससे, ताकि आसानी से जैक लगा सकें। देख सकते हैं हमारा जैक प्रॉपर सेट हो चुका है। इसे हम सोल्ड करेंगे। जैक को हमने अच्छे से सोल्ड कर दिया है। इसे बोर्ड में लगाएंगे। ये हमने लॉक लगा दिए हैं दोनों। नेटवर्क का तार भी लगाएंगे। और इसे चेक करेंगे हम। चार्जिंग लगाएंगे। हमारा फ़ोन प्रॉपर वर्क कर रहा है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ठीक है दोस्तों।